नमस्कार, मैं मंजू शर्मा। आज मैं रसमलाई बनाने जा रही हूँ, जो कि हलवाई जैसे ही बनेगी एकदम। मैंने इसमें 1 लीटर दूध लिया है, गाय का दूध। इसको अच्छे से औटा लिया था पहले मैंने, और फुल फ्लेम में इसको हम रखेंगे। उसको बीच बीच में हमको चलाते रहना है। और जब दूध में अच्छे से उबाल आ जाए, उसके बाद इसमें हम ना विनेगर डालेंगे। इसमें 2 चम्मच मैंने विनेगर लिया है और 2 चम्मच ही मैंने इसमें बराबर से पानी लिया है, और दोनों को हम मिक्स कर दे रहे हैं। इसको जब दूध में उबाल आएगी तब इसमें हम डालेंगे। दूध में देखिए उबाल आ गया अच्छे से। इसको मैं बराबर चलाते रही, जिसमें हमारा दूध ना नीचे से जले नहीं। और ये देखिए उबाल आ गई। अब इसको हम ना थोड़ा बंद कर देते हैं गैस को, और 2 मिनट के लिए इसको ना थोड़ा ठंडा होने देते हैं। उसके बाद हम इसको फाड़ेंगे। अब हमारा दूध उबल के थोड़ा सा ठंडा हो गया। इसमें मैं थोड़ा थोड़ा करके विनेगर और मिक्स वाला विनेगर और पानी डाल के इसको फाड़ूंगी। ध्यान रहे थोड़ा थोड़ा करके ही डाल रहे हैं हम इसमें विनेगर को। और गैस को तेज कर देना है। देखिए हमारा दूध हमने विनेगर पूरा डाल दिया, विनेगर और मिक्स वाला पानी करके। देखिए मेरा दूध ये फटने लग गया, पानी अलग छोड़ दिया है और दूध अलग हो गया। इसको 2 मिनट ऐसे ही पकाना है। अब हम इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डाल रहे हैं, बर्फ वाला, जिसमें ये स्पंजी मत बने आपका पनीर, और पनीर एकदम सॉफ्ट रहेगा आपका। बस आपको बर्फ मिला के थोड़ा सा पानी से मिक्स करना है। अब हमारे पनीर बनके तैयार हो गया। अब इसको हम एक कपड़े में छान देते हैं। आप कोई भी पतला कपड़ा, दुपट्टा, कुछ भी ले सकते हैं। इसको मैं अब इसमें छन्नी में मैंने कपड़ा लगाया है, इसको मैं छान दे रही हूँ। ये देखिए पनीर इसमें मैंने पूरा छान दिया है। अब इसका जो पानी है ना, इसको मैं फेंक दे रही हूँ। आप रखना चाहें तो और पानी रख सकते हैं। मैं इसको फेंक दे रही हूँ। उसका जिसका जो विनेगर या नींबू का, जिससे भी आपने दूध को फाड़ा, उसको धो स्मेल निकालने के उसको हम इसको साफ पानी से अच्छे से धो देते हैं। पनीर भी ठंडा हो जाएगा आपका, और इसका जो स्मेल इसमें नींबू की, विनेगर की, सब निकल जाएगा। मैंने इसको अच्छे से धो दिया है। अब कपड़े को चारों तरफ से पकड़ के इसको मोड़ देंगे ऐसे अच्छे से, और अच्छे से इसका पानी दबा दबा के चारों तरफ से इसका एक्स्ट्रा पानी को निकाल देंगे। देखिए सारा पानी इसका निकल गया है। और इसको मैं ना अब नल में भी टांग सकते हैं आप, या किसी छन्नी में भी, कहीं भी आप रख सकते हैं। इसको मैं ऐसे इसको छन्नी में रख दीजिए, जिसमें इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। जब तक ये ठंडा हो रहा है, जब तक से हम ना इसके लिए रबड़ी बना लेते हैं। अब मैं ना, जब तक हमारा पनीर ठंडा रहो तब तक हम ना रबड़ी की तैयारी कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने 1 लीटर दूध लिया है, जो मलाई वाला है, अच्छे से औटा हुआ। इसकी अब हम रबड़ी बनाएंगे, और धीरे धीरे इसको चलाते रहेंगे हल्के हाथ से, धीरे धीरे, जिससे दूध नाप कर नीचे बैठे नहीं, जले नहीं। अब हमारे रबड़ी का दूध ना अच्छे से हो गया, थोड़ा गाढ़ा भी हो गया। अब इसमें मैं ना इलायची पाउडर डाल रही हूँ। ये बहुत ज़रूरी है, इसका इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और साथ में इसमें करीब, आप अपने मीठा के हिसाब से डाल सकते हैं। मैं इसमें करीब 75 ग्राम शक्कर, आधा कटोरी शक्कर, 75 ग्राम हो गए, डाल रही हूँ। अब इसको धीरे धीरे चलाते रहेंगे, और ये हमारा अब तैयार हो जाएगा। क्योंकि शक्कर डालेगा थोड़ा दूध पतला हो जाता है, इसलिए इसको मैं और कम से कम 5 मिनट चलाऊंगी। इसका इसको मैं बंद करूंगी। अब मैं इसमें ना
इसी में से थोड़ा सा दूध 2 चम्मच निकाल ले रही हूँ और थोड़ा सा 10-12 धागे इसके केसर के डाल देती हूँ, जिसमें इसका ना बहुत सुंदर कलर आएगा। 2-4 धागे इसमें डाल देती हूँ और बाकी मैं इसमें दूध में करके ही मैंने इसमें डाले हैं 10-12 धागे। इसमें रसमलाई का बहुत सुंदर कलर आता है, बहुत सुंदर फ्लेवर भी आता है। अब इसको मैं डाल दे रही हूँ, देखिए इसको मैं चला दूंगी। आप डालना चाहें डालें, यदि नहीं आपके पास कोई ज़रूरी नहीं है। आप फूड कलर भी डाल सकते हैं इसमें, येलो कलर का, लेकिन केसर से बहुत अच्छा स्वाद आता है। इसमें मैं थोड़ा सा पिस्ता काट के रखी उसको डाल देती हूँ रबड़ी में। ये भी आप डालना चाहे तो डालें, नहीं डालना चाहे तो कोई ज़रूरी नहीं है, आपके पसंद के ऊपर है। अब हम इसको रबड़ी को हमारी तैयार है, इसको मैं गैस को बंद कर दे रही हूँ। इसको जब तक ठंडा हो रही है तक मैं ना पनीर को देख लेती हूँ अपना। देखिए हमारा पनीर भी ना एकदम इसको मैं कपड़े से निकाली, पनीर मेरा एकदम अच्छा ड्राई हो गया है, सूख गया है। अब मैं इसको पनीर को यहाँ मसल लेते हैं अच्छे से। पनीर मसलने के पहले मैं अपना चाशनी चढ़ा देती हूँ, उसके बाद इसको मैं देख ली पनीर अच्छा हो गया, उसके बाद मैं इसको जब से चाशनी तैयार करती हूँ फिर उसको हम अच्छे से मसलेंगे। अब मैं रसगुल्ले के लिए चाशनी बना लेती हूँ। रसमलाई का जो हम रसगुल्ला बनाएंगे ना, उसके लिए मैंने करीब 400 ग्राम शक्कर ली है। आप कम लेना चाहें तो कम भी ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा लेने से क्या हमारे रसगुल्ले अच्छे बनेंगे, अच्छे से भीगेंगे, फूलेंगे। और इसमें करीब मैंने 1.5 लीटर पानी डाला है और इसको शक्कर घुलने तक इसको, और ज़्यादा उबालना नहीं है इसको, तो सिर्फ एक उबाल आना है। अभी उबलते रहेगा जब तक हम अपना पनीर तैयार। हमारा पनीर तैयार है, इसको मैं ना अच्छे एक गद्दी से अच्छे मसल के एकदम स्मूथ बनाना है, इसको एकदम मलाई जैसे करना है अच्छे से, जब तक एकदम अच्छा सा ना हो जाए मलाई जैसे, तब तक से उसका मसलना है। इसको अब कितना मिनट लगता है देखते हैं, कम से कम 10 से 12 मिनट लग ही जाता है। अच्छे से पूरा ताकत से इसको अपन को पूरा मसलना है। अब देखिए हमारे ना हमने मसाले इसको एकदम नरम कर लिया, एकदम स्मूथ, और आपको ना ऐसे ही करना है, अच्छे से मसलना है। अब इसमें ना आप कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं, अरारोट भी डाल सकते हैं, मैं और मैदा भी डाल सकते हैं। मैं इसमें आधा चम्मच मैदा डाल रही हूँ। इसको भी मुझे ना करीब 2 से 3 मिनट अच्छा मिला के मसलना है, पूरा एक हो जाए जिसमें उसको। और ज़रूरी नहीं है, यदि आपको पास के लिए बनाना है तो आप कोई चीज़ भी नहीं डालें, तब भी आपका रसमलाई बहुत अच्छी बनेगी। ऑप्शनल है, यदि डालना चाहे डालें, ना डालना चाहे तो ना डालें। ये देखिए एक साथ इसमें मिल गया। अब इसको मैं सब एक साथ गोला बना लेती हूँ। ये ना अब मेरे तैयार हो गया। अब इसके मैं छोटे छोटे लोई बना लेंगे। आप बड़ा चाहे बड़ा बना लें, छोटा चाहे छोटा बना लें। ये गाय का दूध था इसलिए इसमें ज़्यादा भूत पनीर नहीं निकला है। यदि यही भैंस का दूध होता तो इसमें भूत पनीर निकलता, लेकिन हम लोग गाय का ही दूध यूज करते हैं, इसलिए इसमें मेरे 9 गोले बने हैं। आप छोटे बड़े करके कैसे ही बना सकते हैं। इसको हथेली से दबा के इसको ऐसे बना के हम सब गोले तैयार कर लेंगे पेड़े। ये ना हमारे पेड़े तैयार हो गए। अब इसको मेरी चाशनी भी तैयार हो गई है, और उसमें अब मैं इसको देखिए मेरी चाशनी अच्छा उबल रही है, इसमें एक एक करके पेड़ा मैं डाल दूँगी।
सारे पेड़े मैंने डाल दिए, इसको ढक दूंगी। और बीच बीच उसको खोल के अपन को 2 मिनट बाद देखना है। और ना ढके तो ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैं ढक दे रही हूँ। और फ्लेम मेरा फुल है, तेज फ्लेम में उबाल रही हूँ इसको। देखिए अब इसमें 5 मिनट हो गया इसको उबालते। अब इसको ढक्कन खोल के मैं देख रही, देखिए ये ना डबल हो गए, देखिए फूल के डबल हो गए। अब धीरे से इसको हम ना पलट देंगे, सबको ना पलट देंगे। इसमें चाशनी भरपूर रहना चाहिए, जिसमें आपके फूलने के लिए स्पेस है इनको। यदि आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो एक साथ ना डालें, 2 बार में करके इसको आप डालें। ढकना ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैं ढक दे रही हूँ, फिर ढक देती हूँ। बीच बीच उसको खोल के देखना है। हाँ, अब देखिए मैं फिर 5 मिनट बाद इसको खोल के देख रही हूँ। एकदम फूल के हमारे रसमलाई के पेड़े एकदम डबल हो गए हैं। जब आपके कोई भी रेसिपी अच्छी बनती है तो बहुत खुशी होती है, जैसे कि अभी मुझे बहुत हो रही है। देखिए एकदम जस्ट डबल हो गए ये। और एक बार इसको मैं और पलट दे रही हूँ। और इसको हमको कम से कम 15 से 20 मिनट चाशनी में पकाना है, तभी चाशनी अंदर तक इसको पिएगा रस। इसको मैं अब ना ढक नहीं रही हूँ, इसको ऐसे ही पकने दे रही हूँ। अब मेरा ना चाशनी में बोलती है मेरे रसमलाई पेड़े का 15 मिनट हो गया। अब इसको मैं बंद कर देती हूँ गैस को, और इसको ऐसे ही 10 मिनट इसी में छोड़ देंगे। उसके बाद मैं इसको ठंडे पानी में डालूंगी। हमारा इसमें चाशनी में पड़े 10 मिनट हो चुका है। अब इसको मैं पहले ना बर्फ़ ली, उसमें इसमें थोड़ा चाशनी डाल लेंगे ठंडा करने के लिए। यदि 4 से 5 चम्मच डाल देंगे। अब इसमें ना एक एक करके रसमलाई को हम इसमें डाल देंगे। और इसको करीब हमको आधा घंटा भिगा के रखना है, जिसमें ना स्पंजी रहेगी और अच्छा सॉफ्ट रहेगी। इसको मैं रख देती हूँ, करीब आधा घंटे इसको इसी उसमें छोड़ दूँगी। अब हमको ये चाशनी में डूबे रसमलाई ना रसगुल्ले आधा घंटा हो गया। अब इसको हल्के से उंगली से ऐसे इसका एक साथ चाशनी दबा के इसमें ना रबड़ी में डालते जाऊंगी। सारे रसगुल्ले को हमको ना ऐसे ही इसमें सब में डालना है। इसमें मैंने सारे रसगुल्ले डाल दिए रबड़ी में। अभी इसको हमको ना कम से कम 4 घंटे ऐसे ही छोड़ना, तभी अपना ये रस को पी लेंगे। उसके बाद ही आपको ये खाने लायक होंगे। 4 घंटे तो आपको इंतज़ार करना। देखिए मेरे को ना ये 4 घंटा हो गया, रसमलाई को रबड़ी में डुबाए हुए ये अच्छे से भीग गई हैं। ये देखिए आप इतनी सॉफ्ट बनी है। इसका देखिए इसमें ना पूरा रस अच्छे से इसने पी लिया है, एकदम सॉफ्ट बनी है। और 4 घंटे का हमारा इंतज़ार ख़त्म और आपकी रसमलाई तैयार है खाने के लिए। आप देखिए एक बढ़िया बढ़िया एकदम मस्त, खाने में ना बहुत अच्छी। एक बार ज़रूर ट्राई करें। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और लाइक करें। धन्यवाद।